हेलो एंड वेलकम टू ओम एक्यूप्रेशर। हिचकी आना काफ़ी अनोइंग होता है, खासकर जब आप किसी काम के बीच में हो। हिकअप्स आर रिदमिक स्पैज़म्स इन डायफ्राम, लंग्स एंड एट टाइम थ्रोट्स। चलिए एक्यूप्रेशर से इसे कैसे डील कर सकते हैं, इसको समझते हैं। पहला पॉइंट, आर्मपिट की क्रीज से 2 फिंगर विड्थ गैप में चेस्ट की तरफ है। दोनों ही साइड पे इन पॉइंट्स को लोकेट करके सर्कुलर मोशन में 30 to 40 सेकेंड्स के लिए दबाएं। नेक्स्ट पॉइंट, कॉलर बोन, दोनों कॉलर बोन्स के बेस पर 2 हॉलोज फील होते हैं। इन्हें आप सर्कुलर मोशन में 30 to 40 सेकेंड्स के लिए दबाएं। नेक्स्ट, बेस ऑफ द थ्रोट और कॉलर बोन के बीच में एक हॉलो पोर्शन है। इन्हें आप 10 to 20 सेकेंड्स के लिए इस तरीके से टैपिंग करें। फिर इसी पॉइंट से आप नीचे आ जाएं। सेंटर ऑफ द चेस्ट, यहाँ एक पॉइंट है। ये हिचकी को कंट्रोल करने में बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इफ़ेक्टिव पॉइंट है। फिर नेवल से 4 फिंगर विड्थ गैप से ऊपर यहाँ सेंटर पर एक पॉइंट है। इसे भी सर्कुलर मोशन में 30 to 40 सेकेंड्स के लिए दबाएं। ये सभी पॉइंट्स हिचकी को कंट्रोल करने में, उससे रिलीफ पाने में आपको बहुत हेल्प करेंगे। आप इन्हें दबाएं और सी द रिजल्ट्स। थैंक यू, टेक केयर, हैव फेथ एंड पेशेंस।